मेंढक अपने चारों ओर देख सकते हैं। मेंढक जब अपनी आंखें झपकाते हैं तभी इनका खाना गले से नीचे जाता है। कई प्रजातियों के मेंढक शिकारी से बचने के लिए अपने शरीर पर एक जहरीला लेप लगा लेते हैं। उड़ने वाले मेंढक भी देखने को मिलते हैं। जब ये एक पेड़ से दूसरे पेड़ जाते हैं तो 35 सेकंड तक हवा में रहते हैं। ट्री फ्रॉग हमेशा पेड़ों पर ही रहते हैं। मेंढक को पेटू जानवर कहा जाता है क्योंकि ये जब तक खाता जब तक इसे खाना मिलता रहता है।